हेलो बच्चों। ये है बुलडोजर। इसे हम हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है जैक हैमर। इसे हिंदी में ड्रिल मशीन कहते हैं। ये खुदाई करने का काम आता है। ये देखो बच्चों, ये है मिनी एक्सकेवेटर। इसे हम हिंदी में मिनी खुदाई मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है क्रेन ट्रैक। इसे हम हिंदी में क्रेन ट्रैक बोलते हैं। ये देखो बच्चों, ये है पुआर मशीन। इसे हम हिंदी में सड़क बिछानो मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सचर ट्रक। इसे हिंदी में कंक्रीट मिक्सचर मशीन बोलते हैं। ये देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर। इसे हम हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं।